अस्सलामुअलैकुम। ये एक और मालूमाती वीडियो इस हवाले से कि आजकल कराची में, बल्कि आज से कराची में शदीद हवाएं चलना शुरू हो गई हैं, जिसकी वजह से मेरी जो शेड है इसमें जो मैंने कवर प्लास्टिक से कवर किया हुआ है वो हवा में बहुत बुरी तरीके से उड़ने लगता है, जिससे मुझे समझ में आ रही है कि मेरे बर्ड्स को हवा लग रही है जिससे वो बीमार पड़ सकते हैं। तो ख़ासकर जिन लोगों के बर्ड्स कराची में हैं उनका अगर आउटडोर सेटअप है तो वो ये काम कर सकते हैं। मैं हमेशा पानी में सर्दियों में लौंग डाल के अपने बर्ड्स को नीम गर्म करके देती हूँ। आज मैंने एक काम किया कि लौंग को चूल्हे पे हल्का सा भून लिया। एक लौंग को भूनने से वो लौंग जो है वो पॉप कर गई। फिर उसके बाद मैंने उसको अच्छे से पीस लिया, एक ही लौंग को पीस लिया और उसे मैंने पानी में डाल करके अब ये पानी अपने बर्ड्स को देने जा रही हूँ। ठीक है, तो लौंग के फ़वाइद बेपना हैं, बहुत फ़ायदा होगा। ज़रूरी नहीं है कि हमारे बर्ड्स नज़ला ज़ुकाम खांसी बुखार वो उनके आप लोग वीडियो बना के नेट पे शेयर करें कि इनके मुंह से अजीब तरह से खर खर की आवाज़ आ रही है, तब हम कोई मतलब चीज़ उसे यूज़ कराएं। ये एक इंतहाई महफूज तरीन चीज़ है लौंग। एक लौंग पूरा पानी, अब आज यही पानी तमाम बर्ड्स को मैं दूंगी। तो यही एक लौंग भून करके मैंने इस पानी में मिला दिया है। अब ये तमाम, अच्छा मैंने पानी को आज गर्म नहीं किया है, अभी तक मैंने अपने बर्ड्स को गर्म पानी यूज़ कराना शुरू नहीं किया है। ये मैं अपने बर्ड्स को दे दूंगी जाके, ताकि ये हवाएं अगर उसको लगें मेरे बर्ड्स को तो वो बीमार ना पड़ें, उनको बेइंतहा फ़ायदा होगा। इसे भी आप लोग भी अपने पास इम्प्लीमेंट कीजिए इसका। ख़ास कर जो लोग कराची में हैं, कराची में आजकल कह रहे हैं कि कोयटा की हवा जो है वो दाखिल हो गई है, जिसकी वजह से यहाँ नज़ला ज़ुकाम वगैरह हो सकता है। तो मैं अपने बर्ड्स की हिफाजत के लिए इस वाले काम को कर रही हूँ। मेरे बर्ड्स हर साल अल्हम्दुलिल्लाह महफूज रहते हैं, कभी उनको नज़ला ज़ुकाम वगैरह कुछ नहीं होता है अल्लाह के फजलो करम से, और कभी मुझे उन्हें कोई इस हवाले से कोई मेडिसिन यूज़ करानी नहीं पड़ती है। इसलिए मैं ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ख़ास कर देखिएगा, चैनल पे ऐसी वीडियोस आएंगी कि लोग बताएंगे कि उनके बर्ड्स के मुंह से जो है वो आवाज़ें आ रही हैं। तो वो इन सब चीज़ों से बचने के लिए ये पानी अपने बर्ड्स को यूज़ कराएं। हाँ, अगर कोई ज़्यादा ठंडा इलाका है तो इसको हल्का सा पानी को गर्म कर लें और फिर अपने बर्ड्स को यूज़ कराएं। ये पानी बहुत फ़ायदा करेगा उनको, वो हर तरह की, अच्छा इससे बर्ड्स की बॉडी में अगर पेन है उन सब चीज़ों में रिलीफ होगा। आपको मैं बता नहीं सकती, लौंग को भून के जो पिसा है मैंने, तो इतनी खुशबू यहाँ पे है मेरे पास, तो ये पानी उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। आप, मैं चाहती हूँ मेरे बहन भाई भी इससे मुस्तफ़ीद हों और हम सब के बर्ड महफूज रहें। मेरी वीडियो को देखा करें, हमेशा मैं कारामत वीडियोस बनाती हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल पे कमेंट्स करें। और अगर कुछ भी पूछना हो तो आप वहाँ पे कमेंट सेक्शन में जा कर के मुझसे सवाल कर सकते हैं, तो मैं उस हवाले से वीडियो बना के अपलोड कर दूँगी। ठीक है, फिर मिलते हैं किसी और मालूमाती वीडियो के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।